अरे इसको काटना है, ये देखो कट गया। अच्छा अब इस कपड़े को काटना है, ये देखो ये भी कट गया। गंजी लड़की के सामने बहुत उछल रहा है, हिम्मत है तो इस बोतल को काट कर दिखा। अरे इस बोतल को तो ये लड़की ही काट देगी, ये देखो काट दिया। अरे गंजी हिम्मत है तो इस टिश्यू पेपर को काट कर दिखा। अरे ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है, ये देख काट दिया। ये लड़की दूसरा चाकू, इस चाकू से इस मांस को काट कर दिखा। ये देख गंजे ये मैंने मांस काट दिया। गंजे अगर तूने एक मोटे से पाइप को काट दिया तो ये सारे लोग लाइक सब्सक्राइब कर देंगे। ठीक है लड़की, मैं अभी इस पाइप को काट कर दिखाता हूँ। ये देख कट गया। अब इन सारे लोगों से लाइक सब्सक्राइब करने को